अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द मेडिसन पॉइंट। अक्सर लोग खांसी होते ही फार्मेसी का रुख करते हैं और डिफरेंट तरह की कफ़ सिरप का ख़रीदना स्टार्ट कर लेते हैं। तो क्या आप जानते हैं कि आपको कफ़ की नोयत के जाने बगैर अगर आप कोई सिरप ख़रीदते हैं तो आपकी खांसी को बेहतर करने के बजाय वो मज़ीद बिगाड़ सकती है। इसलिए खांसी का मेकनिज़म जानना बहुत ज़रूरी है कि खांसी होती क्यों है और इसकी मुख्तलिफ़ तरह की इकसाम हैं जिनको जानना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद ही आप कोई सिरप ख़रीदा करें। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल खांसी का मेकनिज़म ये है, जब कोई भी पैथोजन, इधर वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है, वायरल इन्फेक्शन हो सकता है, या कोई भी इरिटेंट हैं जैसा कि स्मोक हो गया, पोलन हो गया, जब वो आपकी बॉडी के अंदर इंटर होते हैं, ख़ास तौर पर नाक के थ्रू इंटर होते हैं, तो खांसी एक ऐसा मेकनिज़म है जो उस बैक्टीरिया को आपकी बॉडी से रिमूव करने में मदद करता है और ताकि आपको इससे बचाया जा सके। तो ये मेकनिज़म है। अब आप ट्रीट इसको कैसे करेंगे कि आपको जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है या जो भी काज है उसको आप ट्रीट करेंगे तो आपकी खांसी खुद ब खुद ठीक हो जाएगी। इसके अलावा कफ़ की दो मेन टाइप्स हैं, एक ड्राई कफ़ होती है और दूसरी वेट कफ़ होती है, जिसको खुश्क खांसी और बलगम वाली या रेशे वाली खांसी आम ज़ुबान में कहते हैं। खुश्क खांसी में ऐसा होता है कि आपको खांसी आती है और इसके साथ बलगम नहीं आता, और इसके जो आपके गला होता है उसमें ख़राश पैदा होती है। खुश्क खांसी के लिए मैं आपको इंग्रेडिएंट बताता हूँ कि जो मेन इंग्रेडिएंट कफ़ सिरप में होना चाहिए वो डेक्स्ट्रोमेथर्फन है। अगर वो किसी भी सिरप के अंदर मौजूद है तो आपकी खुश्क खांसी में आपको हेल्पफुल होगा। इसके अलावा जो बलगम वाली खांसी है उसमें आपको बलगम को बॉडी के अंदर से रिमूव करना है। ऐसी सिरप आपने इस्तेमाल करनी है ताकि आपकी बॉडी से बलगम बाहर निकल सके। तो इसके लिए डिफरेंट तरह के एक्सपेक्टोरेंट सिरप आते हैं जिसमें मेन इंग्रेडिएंट गुआनाफेनासिन होता है। अगर आप वो कफ सिरप यूज़ करेंगे तो आपके लिए हेल्पफुल होगी। याद रखें, जब भी आप खांसी का सिरप कोई भी किसी भी जगह से ख़रीदते हैं तो अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से रुजू करने के बगैर न ख़रीदें।